नमस्कार मित्रों। मातृ दिवस पर माँ ने कुछ तोहफा मांगा था और तोहफा था मेरे स्वर में मेरी कविताएं। तो अपनी माँ के साथ मैं विश्व की समस्त माताओं को, युवा माताओं को भी कुछ कविताएं अर्पित करती हूँ। पहली कविता माँ। 2 दशक पूर्व की यह कविता प्रकाशित भी हो चुकी है। माँ को ही समर्पित। माँ। माँ, तुम मंदिर में स्थापित देव प्रतिमा, पूजा हो, अर्चना हो, ईश्वर की वंदना। माँ, तुम आस्था हो मन की। हाँ माँ, तुम आस्था हो मन की, श्रद्धा हो जीवन की, आत्मा की शक्ति हो, भगीरथ की भक्ति हो। माँ, तुम शीत की धूप हो। हाँ माँ, तुम शीत की धूप हो, ग्रीष्म की छाँव हो, सभ्यता की हो नगरी, संस्कार का गांव। माँ, तुम गीत हो। हाँ माँ, तुम गीत हो, नाद हो, शिशु का आह्लाद हो, धैर्य हो, साहस हो, गृहिणी तापस हो। माँ, माँ तुम डोर हो। हाँ माँ, तुम डोर हो, रिश्तों की, भावों की, शहरों की, गाँवों की। मैंने देखा है तुम्हें, मैंने देखा है तुम्हें, जेठ की धूप में जलते, मुसीबत की आग में चलते, पर हमको सुख देती हो, सब पीड़ा हर लेती हो। माँ, माँ तुम ममता की धारा। हाँ माँ, तुम ममता की धारा हो, डूबते का किनारा हो, दुर्बल हाथों को देती सहारा, तुमसा ना कोई प्यारा। तुमसे ही स्वप्न हमारे, तुमसे ही स्वप्न हमारे, तुम तक ही कल्पनाएं। जीवन का गति हो तुम ही जीवन का आधार। तेरे चरणों में स्वर्ग बसा, तेरा आंचल स्वर्ग द्वार। माँ, तेरा आंचल स्वर्ग। अगली कविता। माँ जानती है सब कुछ। युवा बेटियों की ओर से उनकी माँ के लिए, माँ जानती है सब कुछ। माँ जानती है सब कुछ, मेरे हंसने, रोने, उदास होने, खिलखिलाने और मौन के गर्भ में समा जाने का राज। माँ जानती है सब कुछ। उसे मालूम है, उसे मालूम है पतझड़ और बसंत का फर्क। उसे मालूम है पतझड़ और बसंत का फर्क। वह जानती है गुलाबी और स्याह रंगों का अंतर। समझती है मेरे खिलने और मुरझाने का सबब। माँ मुझे कली कहती है, खुद को काटा। माँ मुझे कली कहती है, खुद को काटा। कभी कोहिनूर कहती है और चौकन्नी रहती है ईमानदार प्रहरी से। माँ देखती है मेरी आंखें। माँ देखती है मेरी आंखें, बुनती है उसमें कुछ सपने, भरती है संकल्प चिर परिचित और धीरे से खोल देती है डोर ऊहापोह की। माँ मंत्र देती है कानों में। माँ मंत्र देती है कानों में, स्वावलंबन और आत्मान्वेषण का। झटक देती है चूड़ियां और पाजेब, कर देती है मुक्त मेरे हाथ पैर, दृष्टि और विचार भी। माँ देती है उपहार। माँ देती है उपहार, वह सौंप देती है मुझे मेरे हिस्से के सपने, संकल्प, रंग, भाव, बुद्धि, विवेक, कलम, ब्रश, सुर व ताल और एक जोड़ा पंख अनुशासन का। आज मैं स्वतंत्र हूँ उड़ान भरने के लिए।
आज मैं स्वतंत्र हूँ उड़ान भरने के लिए, समझ पा रही हूँ उनके मंत्रों के अर्थ, उपहारों का महत्व। हाँ, माँ ही तो है जो जानती है सब कुछ। हाँ, माँ ही तो है जो जानती है सब कुछ। भारत में विशेष करके माँ का दर्जा सबसे ऊपर है, और कई बार हम भूल जाते हैं कि माँ एक औरत भी है। एक औरत के भीतर भी कुछ अलग जज्बात होते हैं, कुछ ऊहापोह, कुछ उद्विग्नता, लेकिन हमारा ध्यान उस ओर नहीं जाता। एक छोटा बच्चा जब अपनी माँ को औरत बनते देखता है, वो समझ नहीं पाता। कविता है माँ का औरत होना। मैंने देखा है माँ का बदलना, मैंने देखा है माँ का बदलना, आधी रात को औरत में ढलना। मैंने देखा है माँ का बदलना, आधी रात को औरत में ढलना। दिन भर की थकी माँ, दिन भर की थकी माँ आधी रात को छटपटाती, अंगड़ाई लेती, कस मसाती, दोनों हाथों से अंग कसती, जाने क्या दर्द सहती। मैं अधखुली आंखों से देखा करता उनका तड़पना, मैं अधखुली आंखों से देखा करता उनका तड़पना, ताप में जलना और पानी से भीगना। उम्र के कच्चेपन में समझ ना सका माँ का अकेलापन, बिस्तर पर उनींदे तन की मचलन, गले में नन्ही बाहें डाल सोया रहता चैन से। गले में नन्ही बाहें डाल सोया रहता चैन से, वह बेचैन सी खुद को समेटे, खुद में सिमटी, जाने कैसे सोया करती, अंगों में सुइयां चुभोया करती। संताप से भरी माँ, संताप से भरी माँ क्यों ना सीखी औरों सा जीना। संताप से भरी माँ क्यों ना सीखी औरों सा जीना, सजना सवरना मुस्कुराना। बाहर कोल्हू की बैल, घर में रही अन्नपूर्णा। बाहर कोल्हू की बैल, घर में रही अन्नपूर्णा। दायित्व बोध पिता सा, ममता माँ सरीखी, संगिनी सखी सी माँ, छिपाती रही टूटना बिखर। पर मैंने देखा है माँ का बदलना, आधी रात को आधी रात को। बच्चे परदेशी हो जाते हैं, फिर याद आता वह घर, माँ का ममत्व, माँ की जिद और माँ की चिंता, सब कुछ। बाहर बसे बच्चों की ओर से उनकी माँ के लिए माँ की याद। माँ आंचल में सुखाती धूप, माँ आंचल में सुखाती धूप, बीनती दुख के कंकड़, झाड़ती फटकती बाधाएं, सार सार गहती निश्चल प्रेम और आशीष मेरे लिए। जब याद आती है माँ, जब याद आती है माँ, उनकी सदाएं, उनकी दुआएं, धूप में उग आता है घना बरगद और पीपल का पेड़। आज भी माँ की पुचकार अधिक बल देती है। आज भी माँ की पुचकार अधिक बल देती है। उनके नेहल हाथ समेट लेते हैं वक्त की तपिश से तन मन पर चुहचुहाती बूंद।
उनके शब्द प्राण भर देते हैं त्रासद सांसों में। उनके शब्द प्राण भर देते हैं त्रासद सांसों में, और मेरे प्रति उनकी चिंता तो ठीक तो है ना। मेरे प्रति उनकी चिंता कि तू ठीक तो है ना, जीवनमयी बना जाता है राख हुई संवेदनाओं को। जीवनमयी बना जाता है राख हुई संवेदनाओं। बेटियां जब बड़ी होती हैं, जब माँ बनती हैं और धीरे धीरे यौवन ढलते हुए प्रौढ़ावस्था की ओर ले जाता है, तब उन्हें एहसास होता है कि माँ अपनी जगह सही थी। माँ ने जो कहा था, जो नसीहतें दी थी, कहीं कहीं वो सारी बातें जाने अनजाने, चाहे अनचाहे, वो बेटियां अपनी बेटियों को दे रही हैं। इसी भाव के साथ समर्पित कविता मुझ में है माँ। उम्र के 44वें पड़ाव पर, उम्र के 44वें पड़ाव पर मुझ में दिखने लगी है। उम्र के 44वें पड़ाव पर मुझ में दिखने लगी है माँ। उसकी सारी आदतें, सहज चिंताएं और संवेदनाएं मुझ में चस्पा होने लगी हैं। माँ धीरे धीरे, माँ धीरे धीरे विस्तार पाने लगी है मुझ में। माँ धीरे धीरे विस्तार पाने लगी है मुझ में। मेरे अंग प्रत्यंगों, हाव भावों, अचेत होती चेतना में से झांकती है। माँ जज्ब हो चुकी है मुझ में। माँ जज्ब हो चुकी है मुझ में पूरी तरह। सूखे आंसू, फीकी मुस्कान, अगाध ममत्व और घर की खुशहाली का दायित्व बोध, माँ की विदेह उपस्थिति। माँ मेरा कंठ हो गई है। माँ मेरा कंठ हो गई है। मुझसे निकलते हैं माँ के स्वर। मेरे भरे भरे चेहरे पर धीरे धीरे उगने लगा है माँ का झुर्रीदार पिचका चेहरा। मेरे भरे भरे चेहरे पर धीरे धीरे उगने लगा है माँ का झुर्रीदार पिचका चेहरा। काश काश मुझे मिल जाए, काश मुझे मिल जाए माँ की आत्मिक आभा भी। काश मुझे मिल जाए माँ की आत्मिक आभा भी। शिशु की दुनिया में माँ से करीब कोई नहीं होता, माँ से महत्वपूर्ण कोई नहीं। एक शिशु की ओर से उनकी माँ के लिए भाव, वह और मैं, वह और मैं। उसकी दुनिया में बहुत लोग हैं, घर के अंदर, घर के बाहर। वह घिरी है, वह घिरी है तमाम रिश्तों से, भावों से। मेरी दुनिया में सिर्फ वह है, तमाम रिश्तों, भावों का समुच्चय। मेरी माँ मेरे समस्त एहसासों का केंद्र। मेरी माँ मेरे समस्त एहसासों का केंद्र। एक कविता डॉक्टर मालती सहाय को समर्पित, उनके ममत्व को समर्पित, जो अब नहीं रही और जिन्हें मैंने हमेशा माँ पुकारा और उन्होंने मुझे बेटी ही बनाकर रखा। यह निजी कविता भी साझा कर रही हूँ। बन गई चमकीला तारा। माँ तुम चली, माँ तुम चली चिता की रथ पर, हो सवार हुई शून्य में विलीन, तजकर मोह माया लिप्सा भ्रांति।
आंसू और मुस्कान भी। माँ, तुम चली जा रही, माँ तुम चली जा रही, दूर सुदूर, कितनी दूर कि बाबा की पुकार पहुंच न पाती तुम तक। ना मेरे निर्बल आंसू तुम्हें संदेशा पहुंचा पाते कि एक बार, बस एक बार तो उत्तर दो बाबा की पुकार का। झकझोरो उन्हें समाधि से कि तुम्हारे बिना वे होकर भी नहीं हैं। और तुम निर्मोहिनी सी चिता के रथ पर सवार अपने आशीषों की वर्षा करती हुई बढ़ी जा रही गंतव्य की ओर, और देखते ही देखते बन गई चमकीला तारा। हाँ माँ, हाँ माँ, मैं अब तुम्हें देख पा रही हूँ। हाँ माँ, अब मैं तुम्हें देख पा रही हूँ तुम्हारा अप्रतिम आलोक सुन पा रही हूँ, असीम आशीषों की अनुगूंज। माँ, तुम भी मुझे देख रही हो ना? माँ, तुम भी मुझे देख रही हो ना? मित्रों, माँ को संबोधित करते हुए विभिन्न सरोकारों की बहुत सारी कविताएं हैं, किंतु आज कुछ कविताओं के साथ ही आपसे मिलने आई हूँ। एक अंतिम कविता आज के लिए, सर्वश्रेष्ठ रचना। वह गूंद रही खुशियां और सपने, वह गूंद रही खुशियां और सपने, काट रही बाधाएं, झाड़ रही मन के मैल, मुहार रही घर के क्लेश, और अब धुल रही बासी सोच, और अब धुल रही बासी सोच, चमका रही मेधा। उसने सहेज ली संवेदना, उसने सहेज ली संवेदनाएं, ठीक की विचारों की सलवटें, समेट दिए अविश्वास, धुल दिए मन प्राण सबके, और अब लिख रही लेखा जोखा वर्तमान और भविष्य का। वह हटा रही अपनी आरजुएं, वह हटा रही अपनी आरजुएं, सजा रही बच्चों के सपने, उम्मीदें और मुस्कान, और अब उखाड़ कर खरपतवार बना दी है समतल राह, और अब उखाड़ कर खरपतवार बना दी है समतल राह। वह ईश्वर की सर्वश्रेष्ठ रचना, सबसे प्यारा संबंध और संबोधन। पुनः विश्व की समस्त माताओं को मेरा प्रणाम और मेरी ओर से यह उपहार। नमस्कार।